प्राचीन इतिहास के प्रश्नों को हम यहाँ पर कुछ देखेंगे। यहाँ पर पहला प्रश्न दिया हुआ है कि ऐश्वर्य हस्त कुठार संस्कृति सर्वप्रथम भारत के किस क्षेत्र में प्राप्त हुई थी? तो ऑप्शन ए चेन्नई में प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट है कि आहत सिक्कों पर कौन सा चिन्ह नहीं मिलता है? तो सूर्य का चिन्ह नहीं मिलता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट दिया हुआ है कि संध्याकर नंदी के रामचरित में किसकी जीवन कथा है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा रामपाल की चरित्र कथा है, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से ताम्र पाषाणकालीन बस्ती में से मात्र तांबे के उपकरण कहाँ प्राप्त हुए थे? तो तांबे के उपकरण मात्र प्राप्त कहाँ हुए थे? तो हुए थे आहार में। नेक्स्ट है संसार भर में मृद भांड प्रयोग के प्राचीनतम साक्ष्य निम्नांकित में से किस स्थल पर प्राप्त हुए थे? तो ये प्राप्त हुए थे चौपानी मांडो, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही आंसर है।